अस्सलाम वालेकुम, साजिदा मुजीब का सलाम। आज आपके साथ एक बहुत ही यूनिक सी रेसिपी लेकर आ रही हूँ। सर्दियों का मौसम है तो खांसी हो रही है बच्चों को और बड़ों को। इसके लिए एक घर का टोटका बता रही हूँ। ऑरेंज के साथ भी खांसी को ख़त्म किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं मैंने ये स्टीम्ड ऑरेंज कैसे बनाई है और किस तरह से हम अपनी खांसी को इस इलाज के साथ ख़त्म कर सकते हैं। आइए देखते हैं मैंने कैसे बनाया है। वेल्स होममेड कफ रेमेडी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक अदद ये ऑरेंज और ये थोड़ा सा क्वार्टर टेबल स्पून नमक ले लिया है मैंने। सबसे पहले इस ऑरेंज को मैं यहाँ पे काट रही हूँ। ये देखिए मैंने ऑरेंज को काट लिया और ये मैं यहाँ पे फेंक दूँगी। अब इस ऑरेंज को छुरी की मदद से मैं यहाँ पे थोड़ा सा अंदर ये छुरी डाल दूंगी ताकि इसका जूस जो है ये थोड़ा सा निकल आए। और इसके साथ ही मैं इसके ऊपर डाल दूंगी ये नमक डाल दीजिए ऊपर। व्यूअर्स ये होममेड मैं बना रही हूँ। आपको या आपके बच्चों को खांसी हो रही हो तो ये इसके लिए बहुत ही मुफीद सा मेरा एक टोटका है। ये आपको रेसिपी बता रही हूँ, आप ज़रूर बनाइए और इसको बनाने से आपकी जो खांसी हो रही है आजकल सर्दियों में ये ख़त्म हो जाएगी। अब ये देखिए ये ऑरेंज मैं ले लूँगी यहाँ पे और मैंने एक कढ़ाई रखी है यहाँ पर। इसको मैंने हल्की आंच पे रखा है। एक मैंने स्टैंड रखा है इसके ऊपर और ये जो ऑरेंज है मैं इसको स्टीम दे दूँगी इसके ऊपर। तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए इसको मैं यहाँ पे स्टीम करूँगी। व्यूअर्स इसको तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं। थोड़ा सा चेक करेंगे। ये देखिए स्टीम जमा हो रही है मगर ये बिल्कुल ही नरम होगी तो हम इसको फिर दोबारा से चेक करेंगे। व्यूअर्स तकरीबन मुझे अब आधा घंटा हो चुका है। चेक करेंगे। ये देखिए स्टीम हो चुकी है और ये बहुत ही गर्म है और ये बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है। व्यूअर्स ये बहुत गर्म है तो मैं चम्मच से उठा के प्लेट में डाल दूँगी। अब इसको यहाँ पे मैं रखूँगी। ये देखिए बहुत ज़्यादा गर्म है, सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए सॉफ्ट और नरम है। थोड़ी ठंडी हो जाए इसको थोड़ी देर के लिए मैं रेस्ट करवाऊँगी। अब ये देखिए इसकी स्किन बहुत सॉफ्ट हो चुकी है। इसको निकाल देंगे पूरी स्किन। ये देखिए अभी गर्म है तो इसको हम निकाल देते हैं। अभी भी ये गर्म है। ये देखिए इसका छिलका निकाल देंगे और ये अभी थोड़ी सी ठंडी हो जाए। देखिए इसका धुआं निकल रहा है। अभी भी 10 मिनट के बाद भी इसका धुआं निकल रहा है। ये स्टीम में पकी हुई एक ऑरेंज है। ये है आपकी जो है खांसी के लिए ये एक मुफीद सा एक मेरा टोटका है। इसका आप जूस निकालिए इस तरह से। ये देखिए मैं भी निकाल दूंगी। ये देखिए सॉफ्ट सी है। ये देखिए इसका जूस निकल वेल मैंने निकाल दिया है। इसका 1 चम्मच ये आप बच्चों को पिला दीजिए, आपकी खांसी बिल्कुल दूर हो जाएगी। और ये है ऑरेंज कफ रेमेडी, खांसी को इससे हम ख़त्म कर सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साजिदा मुजीब को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।